बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके अपने चैनल हकीम लाडला के साथ हाजिर खिदमत। नाज़रीन किराम, खांसी क्यों होती है, खांसी होने की वजूहात, इसकी अलामात, असूल इलाज और परहेज। खांसी की तारीफ जो है, जब फेफड़ों में किसी अजियत या मुश्किल को दूर करने की कोशिश करते हैं तो इससे खांसी पैदा हो जाती है। अक्सर बलगमी रतूबात फेफड़ों में जमा हो जाती है। मामूली खांसी में सिर्फ फेफड़ों की हवा वाली जो नाली होती है ना, इसमें बलगम जमा हो जाता है। शदीद खांसी में जो है ना, इन नालियों की झिल्ली में सूजन और सोजिश भी आ जाती है। वजूहात इसकी हैं नज़ला, जुकाम का मर्ज, गर्मी, खुश्की, सर्दी लगना और बुढ़ापे की हालत में रतूबात की ज़्यादती जब हो जाती है, इसकी वजह से भी खांसी होती है। अब चाहे ये मौसमी हो या वबाई हो, कोई भी हो, इसका इलाज क्या है? अलामात इसकी क्या है? सीने की हड्डी के नीचे जो है ना, खराश होती है, सांस तंग होकर आता है जिससे बार बार खांसी उठती है, हलक में दर्द और खराश, और हलक के कव्वा जो होता है, हलक का कव्वा अंदर, हलक के कव्वे में वरम आता है और गला खराब होना भी इसके अलामात में शामिल है। अक्सर रात को सोते वक्त और सुबह उठने के बाद खांसी की शिद्दत में इजाफा हो जाता है। असूल इलाज इसका क्या होना चाहिए? इस इलाज में हाजमे की इस्लाह करें, यानी कि मैदे को दुरुस्त करें। अगर खांसी खुश्क हो तो तर तबीयत वाली दवाएं इसे दें, और अगर तर हो तो खुश्क दवाओं से कंट्रोल करें। फेफड़ों की नालियों में अगर बलगम गलीज यानी गाढ़ा हो तो इसे रकीक यानी पतला बनाकर खारिज करने की दवाएं दें और कोशिश करें। और अगर बलगम रकीक है, पतला है, तो इसे गाढ़ा यानी गलीज करके जिस्म से पैखाने के जरिए बाहर निकालने की जस्तजू करें, तो इंशाअल्लाह ताला बड़ा कामयाब इलाज होगा और दोबारा नहीं होगा। ग़िज़ा और परहेज इसका सुन लें। इस मर्ज में जल्द और फौरी हजम हो जाती है ना, वो वाली ग़िज़ाएं खाएं। खट्टी ग़िज़ाएं, तेल, घी, कब्ज़ करने वाली ग़िज़ाओं और ख़ासकर चावल से मुकम्मल परहेज करें। ठंडा पानी, आइसक्रीम से दूर रहें। ज़्यादातर सब्जियां खाएं, मूंग की दाल खाएं और गर्म कहवा और सूप वगैरह का इस्तेमाल करें सर्दियों में। और मर्ज में जो है ना, इस मर्ज में खाना कभी भी पेट भर के नहीं खाएं। याद रखें, पेट भर के खाएंगे तो ये मर्ज आपको पकड़ लेगा। केला नहीं खाएं, चावल नहीं खाएं। तो जिस तरह मैं कहा करता हूँ कि नुस्खा बनाएं, इसे खाएं, बीमारी भगाएं, तंदुरुस्ती पाएं। बशर्ते ज़िंदगी। आने वाली किसी भी वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।